आज हम लोग सूकर पालन विषय पर बात करेंगे और किसी भी बात को शुरुआत करने के पहले उसका उद्देश्य क्या होता है ये हम लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है। तो सूकर पालन का उद्देश्य क्या हो सकता है? सूकर पालन पशुपालन के क्षेत्र में बहुत ही विशेष स्थान रखता है। इसके मुख्य उद्देश्य हैं एक लाभदायक व्यवसाय की शुरुआत, बेरोजगारी की वजह से मजदूरों के पलायन को विराम देना, कम पूंजी से अधिक लाभ प्राप्त कर आर्थिक स्तर को बेहतर बनाना, प्रचुर मात्रा में मांस का उत्पादन कर स्थानीय और राष्ट्रीय स्तर पर मांसाहारी उपभोक्ताओं के लिए खाद्य आपूर्ति करना, मांसाहारी लोगों के बीच व्याप्त कुपोषण को अच्छा जैविक प्रोटीन उपलब्ध कराकर कुपोषण का निराकरण करना, ग्रामीण महिलाओं की सहभागिता हासिल कर उनकी उत्पादन क्षमता को बढ़ाना, लघु एवं सीमांत कृषकों एवं भूमिहीन ग्रामीणों के लिए एक नियमित आमदनी का स्रोत बनाना है। हम लोग जो बात करेंगे वो गंदगी वाले सूकर की नहीं, साफ सुथरे सूकर की बात करेंगे जो कि एक निश्चित प्रकार के आवास में रहेगा और उसकी देखभाल आप करेंगे और उससे आपको काफ़ी आमदनी प्राप्त होगी। सूकर से बहुत कम समय में ही बहुत अधिक मांस प्राप्त किया जा सकता है, क्योंकि यह एक ऐसा पशु है जो वर्ष में 2 बार बच्चा देती है और एक साथ कई बच्चों को जन्म देती है। साथ ही इसका जो शारीरिक वृद्धि दर है वो भी काफ़ी अधिक है। सूकर मांस बहुत ही पौष्टिक और स्वादिष्ट होता है। सूकर मांस खाने वालों की संख्या में दिनों दिन वृद्धि होती जा रही है और बाजार में जो है सूकर मांस का जो मांग है उसके अनुपात में आपूर्ति बहुत कम है। इससे सूकर पालन करने वालों को काफ़ी लाभ होगा। झारखंड वासियों में परंपरागत रूप से सूकर पालन करने की एक रुचि है। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के आय का ये एक बहुत बड़ा साधन है। किसी भी व्यवसाय को शुरू करने के पहले उसकी आवश्यकता को देख लेना बहुत ज़रूरी होता है कि हम जो व्यवसाय करेंगे वो बाजार में कितना लाभप्रद होगा और उसकी आवश्यकता उपभोक्ताओं को है कि नहीं। तो देखिए, हमारे देश में सूकरों की उत्पादन क्षमता विश्व के अन्य विकसित क्षेत्रों से काफ़ी कम है, जिसका मुख्य कारण है कि अच्छी नस्ल के सूकर का ना होना। सूकर पालन का वैज्ञानिक विधि हम लोग नहीं जानते हैं। अच्छी नस्ल के पशुओं को खरीदने, उसके आहार, आवास और प्रबंधन पर खर्च करने के लिए हमारे पास धन का अभाव है। सूकर पालन ही एक ऐसा व्यवसाय है जो हमारे देश में बड़े पैमाने पर उद्योग का रूप ले सकता है। जरूरत है उन्नत नस्ल के सूकरों की आपूर्ति करना, सरकार और बैंकों के द्वारा आर्थिक सहयोग करना, खाने के खर्च को कम करना और प्रशिक्षण के द्वारा आधुनिक तरीकों के बारे में जानकारी लेना। सूकर एक अत्यंत उपयोगी पशु है जिसकी आवश्यकता विभिन्न क्षेत्रों में है, जैसे ब्रश बनाने के लिए, मांस के रूप में और दवा बनाने के लिए भी सूकर के कुछ अंगों का इस्तेमाल किया जाता है। बेकार खाद्य पदार्थ जो अन्य पशु नहीं खाते हैं, जैसे होटल या मेस का जूठन सामग्री, खाद्य पदार्थों से निकले बेकार पदार्थ
लोकल शराब से बचे हुए अवशेष उसको सूकर उनकी खपत कर देता है। बढ़ती हुई जनसंख्या को आहार की आपूर्ति में भी सहयोग करता है और कृषि क्षेत्र में अनाज के उत्पादन पर दबाव को भी कम करता है। आइए अब हम जानते हैं कि सूकर पालन से लाभ क्या क्या है। सूकर पालन कम लागत और पूंजी से शुरू किया जा सकता है, क्योंकि सूकर आवास की व्यवस्था और उसका जो मैनेजमेंट का खर्च है अन्य पशुओं की तुलना में कम है। सूकर पालन से बहुत कम समय में आमदनी होने लगती है, क्योंकि मादा सूकर 6 से 8 महीने की उम्र में ही वयस्क हो जाती है और एक समय में 8 से 12 बच्चों को जन्म दे देती है। 2 से 3 माह की उम्र में सूकर के बच्चों को बेचकर धन लाभ प्राप्त किया जा सकता है। प्रत्येक सूकर बच्चे से हमें 1500 से 2000 रुपये का लाभ मिल सकता है। सूकर के प्रजनन में अल्प समय का अंतराल रहता है, जिस कारण मादा सूकरी जो होती है वर्ष में 2 बार बच्चों को जन्म देती है। इस कारण हमें एक वर्ष में करीब करीब 24 से अधिक बच्चे भी प्राप्त हो सकते हैं, जो वयस्क होने पर प्रजनन कार्य हेतु उपयोग में लाए जाते हैं और या तो स्थानीय बाजार में बेच दिए जाते हैं। नर सूकर 6 से 8 माह की उम्र में औसतन 70 से 80 किलो के हो जाते हैं। मांस के लिए तैयार किया गया प्रत्येक नर सूकर स्थानीय बाजार में बेचने पर 6000 से 7000 रुपये तक का शुद्ध लाभ कमाया जा सकता है। सूकर की शारीरिक वृद्धि दर भी ज़्यादा होती है। एक सूकर प्रतिदिन आधा किलोग्राम के हिसाब से वजन में अपनी वृद्धि कर लेता है। इसलिए सूकर ही एकमात्र ऐसा पशु है जिससे बहुत ही कम समय में सस्ता और पशु जनित मांस प्राप्त हो सकता है। सूकर में खाद्य परिवर्तन की क्षमता भी बहुत अधिक होती है। जहां अन्य पशु 1 किलोग्राम मांस बनाने के लिए 10 से 12 किलोग्राम भोजन देना पड़ता है, वहीं सूकरों को 2.5 से 3 किलोग्राम भोजन पर्याप्त है। सूकर मांस में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन, वसा, खनिज और विटामिन होने के कारण यह बहुत पौष्टिक होता है। आहार सस्ता होने की वजह से गरीब और निर्धन वर्ग को ये कुपोषण से बचाव करता है। सूकर का मांस स्वादिष्ट होने के कारण इसके कई व्यंजन बनते हैं, जिसकी स्थानीय बाजार और राष्ट्रीय बाजार में बहुत मांग है। मांग के अनुपात में मांस की आपूर्ति नहीं के बराबर है, इसलिए इस व्यवसाय से जुड़े लोगों का भविष्य बहुत अच्छा है। सूकरों में मांस प्राप्ति की मात्रा शरीर के वजन की 70 से 80% होती है, जो कि अन्य पशुओं की तुलना में काफ़ी अधिक है। सूकर बेकार खाद्य पदार्थों जैसे होटल या मेस की जूठन सामग्री, खाद्य पदार्थों के कारखाने से निकले पदार्थ और हमारे झारखंड में हड़िया बनाने के बाद जो बेकार बची सामग्री, जंगली फल, घास, खराब दाना आदि का उपयोग कर पौष्टिक मांस में परिवर्तित करने की क्षमता रखता है। अन्य व्यवसाय जैसे दूध और अंडा उत्पादन की तरह पूरे दिन सूकर पालन में देखभाल करने की कोई जरूरत नहीं रहती है। एक विकसित सूकर साल भर में करीब 1 टन खाद दे सकता है। स्थानीय मूल्य के हिसाब से खाद बेचकर अच्छा लाभ कमाया जा सकता है। सूकर के मल का उपयोग खेतों की उर्वरा शक्ति बढ़ाने में कर सकते हैं। मछली तालाब में सूकर के मल का उपयोग करने से मछलियां तेजी से बढ़ती हैं।
एक लाभकारी परियोजना के लिए एक नर सूकर बच्चा के साथ 10 मादा सूकरी का योजना बनाना चाहिए। इनकी खरीदारी करते समय इनके माता पिता की प्रजनन क्षमता, बच्चों की संख्या, मांस की गुणवत्ता और बीमारियों से बचने की क्षमता तथा वजन में वृद्धि दर की जानकारी अवश्य ले लेना चाहिए। सूकर बच्चा सरकारी दर पर हमारे राजकीय सूकर प्रजनन प्रक्षेत्र कांके रांची और सूकर प्रजनन प्रक्षेत्र गौरिया कर्मा हजारीबाग से प्राप्त किया जा सकता है।